Assalamu alaikum students. In today's lecture we will be discussing about underdamped second order system. Usme hum uski specifications kuch dekhenge, just like settling time, peak time, overshoot, percentage overshoot aur isi tarah rise time. Usi ke saath saath we will be also discussing ke ji kis tarike se hum usko in specifications ko relate karenge with the pole locations. So we start our discussion with the underdamped second order systems. So in the previous lecture we had a discussion on two different parameters jo humne dekhe the, jisme damping ratio or natural frequency yani zeta or omega n ki humne discussion ki thi. Aur humne ye kaha tha ke there will be some more parameters that will be associated with the underdamped second order systems. यहाँ पे जो underdamped response में जो मज़ीद parameters जो associate करते हैं those are rise time, peak time, percent overshoot and settling time. And these can be seen from the figure 4.14 के जहाँ पे हमने second order underdamped response की different specifications पे based जो भी parameters हैं उनको हमने figure 4.14 में show किया हुआ है. We will be discussing these parameters in detail in the upcoming slides. Okay, to start our discussion, jo first hamare paas jo specification term hai, that is rise time, which is denoted with TR. Basically, jo rise time hai, we know ke it is the time required for the waveform to go from 0.1 to the final value to 0.9. Yani, कि वेवफॉर्म को जो टाइम रिक्वायर्ड है टू गो फ्रॉम 0.1 टू द वैल्यू ऑफ 0.9 यानी टू अचीव दैट 90% ऑफ द वाई एक्सिस वैल्यू. सो एज इट कैन बी सीन फ्रॉम फिगर 4.14 के जहां हमारे पास एक्स एक्सिस में बेसिकली टाइम है एंड वी हैव द सी ऑफ टी व्हिच इज द आउटपुट एट द वाई एक्सिस. सो यहां पे द स्टार्टिंग पॉइंट इज अलोंग वर्टिकल एक्सेस इज 0.1 सी फाइनल और इसी तरीके से जो हमारे पास 0.9 सी फाइनल है दैट इज बेसिकली कि जब हमारे पास टाइम जो है वो 0.1 से 0.9 की तरफ जो है वो फॉर्म जो है वो अपना आउटपुट अचीव कर ले या फाइनल वैल्यू के करीब आ जाए. सो दैट इज वी कैन से कि अगर मैं टाइम एक्सेस पे इसको अगर रिलेट करूँ सो दैट इज़ द राइज टाइम. Or we can see in the x-axis that we have labeled that point as T of R. Isi tarah ek aur second parameter hai, that is the peak time. So basically peak time is the maximum peak jo achieve kar raha hai output hamara. So you can see again in the vertical axis hamare paas jo maximum peak hai that is located at Cmax. So at Cmax point pe we have that point ke starting from 0.98 C of final to the C max. ये हमारा यहाँ पे basically T of P कहलाता है, which is the peak time. So we do have two more parameters or specifications जो के percent overshoot OS and settling time T of S, which we will be discussing in the next slide. Okay, so the next concept is percent overshoot. This is another specification that we consider for underdamped second order systems. So basically, percent overshoot is the amount that waveform overshoots the steady state. Yani we have the steady state or final value jo bhi hume achieve karni hai at peak time. Aur hum basically dekhte hain ki kitna hamara response jo hai wo is steady state ये फाइनल वैल्यू से ज़्यादा होता है यानी ओवरशूट करता है फ्रॉम दैट पर्टिकुलर पॉइंट. और इसको बेसिकली वी कंसिडर और वी एक्सप्रेस दिस वैल्यू इन परसेंटेज ऑफ द स्टेडी स्टेट वैल्यू. द लास्ट पैरामीटर और स्पेसिफिकेशन इज द सेटलिंग टाइम. सो बेसिकली द सेटलिंग टाइम जो भी हमारे पास टाइम रिक्वायर्ड होता है किसी भी सिस्टम को टू कन्वर्ज टू द स्टेडी स्टेट वैल्यू. सो वी से कि जी हम कभी भी स्टेडी स्टेट वैल्यू की तरफ कन्वर्ट डायरेक्टली नहीं करते बल्कि वी हैव सम डैम्प ऑसिलेशंस इंक्लूडेड इन दैट पॉइंट एंड इट इज़ यू कैन से कि प्लस माइनस 2% प्लस में हमारे पास डिफरेंस होता है कि हमारा जो ट्रांजिएंट डैम्प ऑसिलेशंस है इट विल देन रीच टू द स्टेडी स्टेट वैल्यू.
So these were the four parameters that or specifications that were associated with these underdamped second order systems. Okay, so जो हमने इससे पहले discussion की है of all four different specifications, rise time, TR, peak time, T of TP, percentage overshoot, OS, settling time, TS. ये जो हमने तमाम specifications discuss की थी चारों, इन चारों में से जो हमने definition discuss की है about settling time and rise time, basically these two definitions of settling time and rise time are same for first order response as well, जो हमने इससे पहले lectures में discussion भी की थी. और इसके अलावा जो definitions जितनी भी हैं वो आगे मिसाल के तौर पे अगर हम higher than order 2 पे सिस्टम्स पे अगर बात करते हैं, यानी ऐसे सिस्टम जिनके ऑर्डर जो है वो हायर देन 2 है, वहाँ भी ये डेफिनेशंस जो हैं चारों वैलिड होती हैं. ऑल्दो जो एनालिटिकल एक्सप्रेशन है इन तमाम पैरामीटर्स की वो नहीं हम मालूम कर सकते, अनलेस के जी जो रिस्पांस है जो हायर देन ऑर्डर ऑफ 2 है उसको हम किसी तरह अप्रोक्सीमेट करें एट द ऑर्डर जो कि है सेकेंड ऑर्डर सिस्टम, यानी अगर हायर ऑर्डर सिस्टम है. सो इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द एनालिटिकल एक्सप्रेशंस फॉर दीज पैरामीटर, हमें अपने हायर ऑर्डर सिस्टम को सेकेंड ऑर्डर सिस्टम में कन्वर्ट करना होगा. इसी के साथ साथ जो राइज टाइम, पीक टाइम और सेटलिंग टाइम है, ये हमें बेसिकली रिस्पांस देता है विच इज़ मोर रिलेटेड टू द स्पीड ऑफ द ट्रांजिएंट रिस्पांस. इसी तरीके से ये इंफॉर्मेशन हमारे हम जब भी कोई डिज़ाइन करते हैं सिस्टम को तो डिज़ाइनर को हेल्प करती है इन ऑर्डर टू डिटरमाइन के जो हमारी स्पीड है और जो नेचर ऑफ रिस्पांस है, क्या आया वो हमारी परफॉर्मेंस जो है सिस्टम की उसको डिग्रेड कर रहा है या नहीं कर रहा. फॉर एग्जांपल लेट्स से इफ़ वी टेक द एग्जांपल ऑफ अ कंप्यूटर सिस्टम, तो जो स्पीड है जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम की है वो डिपेंड करती है बेसिकली कि कितना टाइम हमारी हार्ड ड्राइव में मौजूद जो हेड है जिसको जो कि डेटा रीड कर रहा होता है, तो जिस भी पर्टिकुलर पॉइंट पे जहाँ पे हमने डेटा को रीड करवाना है तो कितना टाइम लेता है हमारा जो हार्ड ड्राइव का हेड जो है इन ऑर्डर टू रीच द स्टेडी स्टेट. इसी तरह दूसरी एग्जांपल जो हम इससे पहले भी डिस्कस कर चुके हैं क्लास में कि जी जो पैसेंजर का जो कंफर्ट लेवल है ये डिपेंड करेगा बेसिकली जो हमारी गाड़ी या कार या व्हीकल का जो सस्पेंशन सिस्टम है और उसके साथ साथ जो नंबर ऑफ ऑसिलेशंस हैं जो कि किसी भी ऑब्स्टिकल या किसी बम से टकराने के बाद जो है इट टेक्स दैट मच ऑसिलेशंस टू सेटल डाउन टू सम स्पेसिफिक वैल्यू. Okay, so now we will evaluate the value of TP, peak time, overshoot and settling time as a function of omega n and jo hamare paas damping ratio uske hisab se. और उसी तरीके से विल सी के जी किस तरीके से हम, जैसे हमने पहले भी बात की थी कि ये स्पेसिफिकेशंस रिलेट करने के बाद हम उनको रिलेट करेंगे लोकेशन ऑफ द सिस्टम पोल्स के साथ. तो एक एनालिटिकल एक्सप्रेशन भी हम देखेंगे क्योंकि हमने कहा था कि राइज टाइम जो है उसको हम नहीं ऑब्टेन कर सकते इन टर्म्स ऑफ जीटा एंड ओमेगा एन, तो हम उस पर देखेंगे किस तरीके से हम राइज टाइम को ऑब्टेन कर सकते हैं यूजिंग अ एनालिटिकल एक्सप्रेशन. और फिर हम उसका एक प्लॉट जो है वो प्रेजेंट करेंगे विद द टेबल शोइंग रिलेशनशिप बिटवीन जीटा एंड द राइज टाइम. सो स्टार्टिंग विद द पीक टाइम. सो पीक टाइम बेसिकली वी कैन फाइंड आउट बाय यूजिंग द इक्वेशन 4.28 जो हमने डिस्कस की थी, वो अगर हम डिफरेंशिएट करें इस इक्वेशन को एंड देन फाइंडिंग द फर्स्ट जीरो क्रॉसिंग टी इक्वल्स टू जीरो, तो उस पर्टिकुलर टास्क में अगर हम डिफरेंशिएट करते हैं इस पर्टिकुलर इक्वेशन को, सो विल गेट द इक्वेशन 4.29. अब यहाँ पे हमने कंप्लीटिंग द स्क्वायर का एक जो है स्टेप किया है इन द डिनोमिनेटर, सो वहाँ से हमें ये इक्वेशन 4.30 मिलती है. एंड देन वी कैन सी कि किस तरीके से हमारे पास जो सी डॉट ऑफ टी है वहाँ पे एक इक्वेशन मिलती है 4.31 विच इज़ सी ऑफ टी डॉट इक्वल्स टू ओमेगा एन ओवर 1 माइनस जीटा स्क्वायर होल अंडर रूट इनटू ई पावर माइनस जीटा ओमेगा एन टी साइन ओमेगा एन
into under root 1 minus zeta square t. So for the derivation, you can try to get this derivation yourself. Agar aapko koi difficulty hoti, you can ask the question in the question answer session. So नेक्स्ट स्टेप में हम देखेंगे किस तरीके से हम मज़ीद जो पीक टाइम है उसकी फॉर्मूलेशन को इन टर्म्स ऑफ ओमेगा एन और जीटा में फॉर्मूलेशन ऑब्टेन करते हैं. ओके, सो नाउ वी सेट द डेरिवेटिव इक्वल टू जीरो. जैसे हमने पहले पिछली स्लाइड में एक सी ऑफ डॉट टी की इक्वेशन मालूम की थी. सो वी विल हैव द इक्वेशन एज ओमेगा एन वन माइनस जीटा स्क्वायर t into t whole under root or equals to n pi. अब यहाँ पे अगर मैं t के लिए इस equation को solve करूँ, so we'll have t is equals to n pi over omega n 1 minus zeta square. So basically यहाँ पे जो भी n की value है वो हमें यहाँ पे local maxima और minima देगी basically time scale में. और अगर हम n equal to 0 करते हैं वो हमें t इक्वल टू जीरो पे फर्स्ट पॉइंट ऑफ कर्व में 4.414 में अगर हम इसको रिलेट करें, सो वी विल हैव अ जीरो स्लोप एट दैट पॉइंट. सो जो पहली पीक है विच अकर्स एट द पीक टाइम tp, उसमें बेसिकली हम जब n की वैल्यू 1 रखेंगे तो वी विल गेट द फ्रॉम द इक्वेशन 4.33 एज tp इक्वल्स टू पाई ओवर ओमेगा n इंटू 1 माइनस जीटा स्क्वायर होल अंडर रूट. Okay, so now the next discussion is about evaluating the overshoot जो हमने इससे पहले discuss किया था. Basically अब हम जो हमारे पास percent overshoot है उसकी जो उसकी formulation है उसको देखेंगे. So if we see the figure जो हमने देखी थी 4.14, so according to that figure 4.14, वहाँ से if we want to find out the percentage overshoot, so we have that formula for percentage overshoot, which is percentage overshoot is equals to C max minus C final divided by C final into 100, which is equation number 4.35. अब यहाँ पे obviously जो Cmax है that is denoted by the peak value, जो peak value हमारे पास आ रही है जो भी oscillation में हमारे, तो उस particular Cmax की value मालूम करने के लिए basically हमें evaluate करना पड़ेगा जो output है यानी C of T को at that peak time which is Ct of P. अब जैसे कि हमने पिछली उसमें बात की थी जब हमने evaluate किया था T of P को, उसका जो फॉर्मूलेशन थी कि टी पी इज इक्वल्स टू पाई ओवर ओमेगा एन वन माइनस जीटा स्क्वायर होल अंडर रूट, जो इक्वेशन 4.343. तो इक्वेशन 4.34 से हमारे पास जो टी पी यानी पीक टाइम की वैल्यू आएगी उसको हम सब्सटीट्यूट कर सकते हैं इक्वेशन नंबर 4.28 में जो हमने पिछली स्लाइड में डिस्कस भी किया था. So after discussing, after replacing that with the value of Ct of P, so we will achieve this equation number 4.36. और अगर हम consider करते हैं unit step को basically as an input, so we know कि जी unit step के केस में हमारे पास जो C final है यानी जो final value attain करेगा हमारी oscillations यानी peak की तरफ, that will be 1. So we get the value of C max, we get the value of C final from 4.36 and 4.37. अब हम ये दोनों values जो हैं वो equation 4.35 में जब put करते हैं, which is for the overshoot percentage overshoot का जो formulation है 4.35 में, so we can obtain percentage overshoot as its e power minus zeta pi over 1 minus zeta square whole under root into 100. So with this 4.38 equation we can easily find out the value of percentage overshoot. यहाँ पे important जो point है समझने के लिए वो ये कि by only considering zeta value, कि हमारे पास अगर जीटा की वैल्यू है तो हम आसानी जो परसेंटेज ओवरशूट है उसको मालूम कर सकते हैं, बिकॉज देर इज़ नो सच अदर वेरिएबल इन द इन इक्वेशन 4.38. सो इसी तरीके से नेक्स्ट स्लाइड में अब हम डिस्कस करेंगे कि लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मुझे यहाँ से जीटा की वैल्यू मालूम करनी है प्रोवाइडेड कि हमें परसेंटेज ओवरशूट की वैल्यू गिवन है, तो वो हम किस तरह फॉर्मुलेशन देखेंगे. ओके, सो
वी हैव नोटिस्ड इन द प्रीवियस स्लाइड के हमारे पास जो परसेंटेज ओवरशूट की वैल्यू है वो बेसिकली एक फंक्शन है विच इज़ डिपेंडिंग ऑन द डैम्पिंग रेशियो जीटा, वेयर जो इक्वेशन 4.38 है यहाँ से अगर हमें ओवरशूट की वैल्यू मालूम करनी है तो जीटा की वैल्यू हमें पता है तो हम बआसानी परसेंटेज ओवरशूट मालूम कर सकते हैं। इसी तरह इसका अगर मैं इन्वर्स ले लूं इस इक्वेशन का, तो अगर मुझे जीटा की वैल्यू मालूम करनी है तो मैं परसेंटेज ओवरशूट के थ्रू जो है वो ये वैल्यू मालूम कर सकता हूं। सो वी कैन गेट इट थ्रू द इक्वेशन नंबर 4.39। सो ये जो 4.38 इक्वेशन हमने देखी थी परसेंटेज ओवरशूट की, जैसे कि हमने कहा कि दैट इक्वेशन इज डिपेंडिंग ऑन दिस इक्वेशन 4.39 के, जहाँ पे बासानी हम थ्रू दिस इक्वेशन वी कैन इजीली फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ जीटा एज वेल। तो वी आर नॉट गोइंग इनटू द डिटेल ऑफ द डेरिवेशन बिकॉज दिस इज नॉट द डिस्कशन हेयर, वी कैन फाइंड आउट समहाउ द वैल्यू ऑफ जीटा। इक्वेशन नंबर 4.38 और या हम 4.39 भी कह सकते हैं इसको, इफ यू वांट टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ जीटा, दैट कैन बी सीन इन फिगर 4.15, जहां पे हमारे पास एक्स एक्सिस में डैम्पिंग रेशियो जीटा मौजूद है, वेयर एज इन द एक्स एक्सिस वी हैव द परसेंटेज ओवरशूट वैल्यू। ओके, सो नाउ व्हेन वी कंसीडर द सेटलिंग टाइम, सो इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द सेटलिंग टाइम, हमने इससे पहले डिस्कस किया था कि हमने जो सेटलिंग टाइम है दैट हैज़ टू स्टे विद इन द प्लस माइनस 2% ऑफ द स्टेडी स्टेट वैल्यू यानी सी फाइनल के। तो जो हमें जो टाइम है बेसिकली जहाँ पे सी ऑफ टी की जो इक्वेशन 4.28 हमने देखी थी कि हमने देखना है कि कहाँ पे बेसिकली वी कैन अचीव प्लस माइनस 2% ऑफ द स्टेडी स्टेट वैल्यू। सो वी आर नॉट गोइंग इनटू द डिटेल ऑफ द डेरिवेशन, बट वी कैन सी के फ्रॉम इक्वेशन 4.42 व्हिच इज सेटलिंग टाइम इक्वल्स टू 4 ओवर जीटा इनटू ओमेगा एन, दैट इज द फॉर्मुलेशन टू फाइंड आउट द सेटलिंग टाइम ऑफ अ सेकेंड ऑर्डर सिस्टम। Obviously, we have the derivation in the book for the student who wants to see the derivation. They can consult the book. But from till here, we are interested only with the formulation. KG settling time. अगर मैं मालूम करना है for a second order system, so it will be TS equals to 4 over zeta omega n. Okay, after the discussion of evaluating the peak time, evaluation of the overshoot and settling time, हमने इससे पहले भी डिस्कशन में एक पॉइंट डिस्कस किया था कि जो राइज टाइम है इट इज़ नॉट पॉसिबल टू हैव एनी प्रिसाइज एनालिटिकल रिलेशनशिप बिटवीन द राइज टाइम एंड डैम्पिंग रेशो, तो इसीलिए वी नीड टू हैव सम एक्सटेंसिव कंप्यूटेशंस दैट नीड टू बी डन जहाँ पे हम राइज टाइम मालूम कर सकते हैं। फॉर दैट वी फर्स्ट नीड टू डेजिग्नेट के जी ओमेगा एन इनटू टी जो है इसको बेसिकली वी आर सेइंग के वी कैन कंसिडर इट एज द नॉर्मलाइज टाइम वेरिएबल, और फिर हम सिलेक्ट करें डैम्पिंग रेशो यानी जीटा की कोई वैल्यू। So using these two sequences, we solve for the values of omega n of t, जहाँ से हमें basically c of t की value 0.9 और c of t 0.1 तक की जो in between values हैं 0.1 से 0.9 तक वो मिल जाएंगे, और फिर हम basically when we subtract these two values of omega n of t जो कि हमें नॉर्मलाइज राइज टाइम दे रहा हो ओमेगा एन ऑफ टी आर फॉर दोज वैल्यूज ऑफ जीटा। सो व्हेन वी कंटिन्यू लाइक दिस विद अदर वैल्यूज ऑफ डैम्पिंग रेशो जीटा, हमें जो है वो प्लॉटेड जो हमें फिगर नज़र आ रही है इन फिगर
4.16 we can achieve these values for different values of damping ratio with respect to these normalized rise time. So as we discussed ke ji kyunki rise time ki koi jaise humne settling time overshoot aur isi tarah peak time ki ek direct relationship dekhi hai, we do not have that direct relationship for this rise time for the underdamped second order systems. Okay, so now we have one example related to the underdamped second order system. In this particular example mein, basically we need to find out the peak time TP, overshoot percentage, overshoot malum karna hai, settling time or rise time for a given transfer function. So let's say we have the transfer function given in equation 4.43, which is g of s equals 100 over s square plus 15 s plus 100. Ab yahan pe, as we discussed, we need to find out the TP, percentage OS, TS and TR. So we have already discussed the formulation of all these three parameters, TP, percentage OS and TS. Whereas TR jo hai, wo humne baat ki thi ke it is, they do not have any, there is no any precise analytical relationship between the rise time and damping ratio. So uske liye we'll use the figure 4.16 in the end of the numerical. So first of all, it is important ke humne jo ye parameters malum kar rahe hain unke liye hame omega n aur zeta ki value find out karni hogi. So as we discussed in the previous part of the lecture ke kis tarike se hum ye zeta aur omega n ki values malum karte hain, humne ye pichle lecture mein discuss kiya tha. So basically we have the formulation to find out the omega n, which is the root of b. To b yahan pe 100 hai, so if we take the root we will get omega n as 10. Isi tarah jo zeta ki formulation hai, zeta can be find out with the help of the formula, which is it's a over 2 omega n. So yahan se jo hamare paas value aa rahi hai zeta ki, that is 0.75, putting the value of omega n or a, which is 15. So after getting this value of omega n and zeta, ab hamare paas humne equation 4.34 use karni hai in order to find out the peak time. Jo hamare paas equation banti hai iski, as you can refer back, which is TP is equals to pi over omega n 1 minus zeta square whole under root. Ab ye jo formulation hai yahan pe omega n aur zeta ki jo value hai wo humne find out kar liye, so we will get the value of TP as 0.475. isi tarike se jo humne percentage overshoot ki baat ki thi, to uski formulation hamare paas thi percentage overshoot equals e power minus zeta into pi over 1 minus zeta square whole under root into 100. ये equation number 4.38 थी. तो वहाँ पे जब हम zeta और omega n की value put करेंगे, zeta की value put करेंगे, because it this equation doesn't have the omega n. तो जब हम zeta की value put करेंगे, तो we will get percentage overshoot as 2.838. इसी तरह सेटलिंग टाइम की हमने इक्वेशन देखी थी, दैट वाज सेटलिंग टाइम टीएस इक्वल्स टू 4 ओवर जीटा इनटू ओमेगा एन फ्रॉम इक्वेशन 4.42. तो हमारे पास जो सेटलिंग टाइम है दैट विल बी 0.533 सेकंड्स. अब फाइनली हमारे पास वैल्यू रहते आती है राइज टाइम की. सो एज वी डिस्कस के राइज टाइम डजंट डिपेंड ऑन दिस वी कैन से डैम्पिंग रेशियो जीटा. तो उसके लिए हम फिगर 4.16 में अगर देखें, सो वी हैव द वैल्यू ऑफ जीटा व्हिच इज द डैम्पिंग रेशियो एज 0.75. सो इफ यू कैन रेफर बैक टू द प्रीवियस स्लाइड और आप 0.75 की वैल्यू देखें एक्स एक्सिस पे जो हमें दी हुई डैम्पिंग रेशियो, तो उसके कोरिस्पोंडिंगली जो हमारे पास बेसिकली वैल्यू आ रही है फॉर द यू कैन से राइज टाइम, दैट राइज टाइम कैन बी फाइंड आउट बाय having this value of you can say normalized rise time basically. तो वो हमारे पास कमोबेश जो value आती है वो उसके correspondingly
0.533 seconds. क्योंकि हमने ओमेगा एन ऑलरेडी फाइंड आउट कर लिया है, तो ओमेगा एन इंटू टी आर बेसिकली यहाँ से हम इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं जब हम डिवाइड करते हैं उस ओमेगा एन से. सो इन दिस वे वी हैव सीन के विदाउट गोइंग इन टू द डिटेल्स के जी हमने बेसिकली अगर पीक टाइम, ओवरशूट, सेटलिंग टाइम और राइज टाइम मालूम करना है, सो वी डू नॉट नीड टू गो इन टू द डिटेल के जी हमने पहले इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म लेना है, फिर उसके आउटपुट को प्लॉट करना है, उसके आउटपुट रिस्पॉन्स को, एंड देन फ्रॉम देयर दैट आउटपुट रिस्पॉन्स हमने जो है वो इन तमाम चीज़ों की मेजरमेंट्स लेनी है. बल्कि जब हमें जीटा और ओमेगा एन यानी डैम्पिंग रेशो और नेचुरल फ्रिक्वेंसी की वैल्यूज पता हैं, सो आसानी हम ये तमाम जो स्पेसिफिकेशंस थी उसको हम मालूम कर सकते हैं जबकि हमें ट्रांसफर फंक्शन गिवन होगा. ओके, सो एज वी वर डिस्कसिंग इनिशियली इन द प्रीवियस लेक्चर के हमने इस अंडरडैम्प सेकंड ऑर्डर सिस्टम में हमारा पहला ऑब्जेक्टिव तो ये था कि हमने जो ट्रांजिएंट स्पेसिफिकेशंस जो हैं वो एसोसिएट की थी इस अंडरडैम्प सिस्टम के साथ, और फिर हमने उन स्पेसिफिकेशंस को जो कि हमने सेटलिंग टाइम, ओवरशूट, पीक टाइम, इनको बेसिकली हमने रिलेट करवाना है पोल लोकेशंस के साथ. सो नाउ वी विल हैव टू सी के जैसे कि हमने पीक टाइम, परसेंटेज ओवरशूट और सेटलिंग टाइम की जो है वो नेचुरल फ्रिक्वेंसी यानी ओमेगा एन और डैम्पिंग रेशियो जीटा के टर्म्स में हमने एक्सप्रेशंस मालूम कर ली हैं, तो अब हम इन्हें इन क्वांटिटीज़ को रिलेट करेंगे टू दी लोकेशन ऑफ द पोल्स जो के जनरेट होंगी, जनरेट करेंगे इनके कैरेक्टरिस्टिक्स को. सो फॉर दैट जो पोल प्लॉट है, अगर हमने पिछली फिगर 4.11 में जाके सेकंड ऑर्डर अंडरडैम जो सिस्टम था उस डायग्राम को यहाँ पे हमने रिप्रोड्यूस किया है और उसको एक्सपेंड किया थोड़ा फिगर 4.17 में, एज यू कैन सी, तो यहाँ पे आसानी हम देख सकते हैं कि वी कैन अप्लाई दी पाइथागोरियन थ्योरम. और जहाँ पे जो रेडियल डिस्टेंस है, लेट्स से इफ यू वांट टू सी के जी रेडियल डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन टू द पोल जो है वो बेसिकली नेचुरल फ्रीक्वेंसी है बेसिकली ओमेगा एन, और इसी तरीके से जो कॉस थीटा है वी कैन क्लियरली सी के दैट इज इक्वल टू जीटा. So in the next slide we'll see ke how we can relate this you can say parameters or specification with the pole location. Okay, so as we was discussing ke hamare paas let's say equation 4.34 jo humne equation dekhi thi for peak time और equation number 4.42 for settling time, ये दो जो हमारे पास specifications थी इनको अगर हम compare करें with the pole location तो we can evaluate for the peak time and settling time in terms of pole location. और वो हम कैसे कर सकते हैं कि जी from if we refer back to the figure 4.17, so उस हिसाब से we can say कि जी TP यानी peak time is equals to pi over omega n 1 minus zeta square whole under root. अब ये जो denominator का term है that from figure 4.17 we can relate it to omega d, whereas जो settling time की formulation है 4 over zeta omega n, तो ये जो denominator यहाँ पे है that can be replaced with the sigma d. तो यहाँ पे जो omega d की term है that is the imaginary part of the pole जिसको हम damped frequency of oscillation कहते हैं, whereas जो sigma d है that is basically the magnitude of the real part of the pole, और इसको basically हम exponential damping frequency कहते हैं. So as we discussed in the previous slide, हमारे पास जो poles की location है basically हमने अपनी जो parameters थे set peak time और settling time दोनों को पोल लोकेशन के साथ जो है वो हमने किस तरीके से कनेक्ट किया. इसी तरह जो इक्वेशन नंबर 4.4 को अगर हम देखें तो वहाँ हमें बेसिकली ये पीक टाइम जो मिल रहा है दैट इज़ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल वी कैन सी टू द इमेजिनरी पार्ट ऑफ द पोल.
क्योंकि जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं एच प्लेन के ऊपर अगर हम फिगर 4.17 में देखें तो दीज लाइंस आर बेसिकली द कांस्टेंट इमेजिनरी वैल्यू है ये, और इसी तरीके से ये कांस्टेंट पीक टाइम भी दे रही हैं। इसी तरह अगर हम बात करें सेटलिंग टाइम की तो इक्वेशन 4.45 से जो हमें मिल रहा है तो वहाँ हमें नज़र आता है कि सेटलिंग टाइम जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है टू द रियल पार्ट ऑफ द पोल, और जैसे हम देख सकते हैं कि जो वर्टिकल लाइंस हैं एस प्लेन के ऊपर ये कॉन्स्टेंट रियल वैल्यूज़ हैं, और इसी तरह ये लाइन्स हैं बेसिकली कॉन्स्टेंट सेटलिंग टाइम के लिए। फाइनली अगर हम देखें जीटा की, जीटा जो है वो बराबर है कॉस थीटा के, तो रेडियल लाइंस जो हैं यहाँ पे बेसिकली वो लाइंस हैं ऑफ कांस्टेंट वैल्यू ऑफ जीटा, और क्योंकि ये परसेंटेज ओवरशूट अगर हम देखें ये एक फंक्शन है सिर्फ और सिर्फ जीटा का, तो जो रेडियल लाइंस हैं बेसिकली दीज आर बेसिकली द लाइंस ऑफ कांस्टेंट कांस्टेंट वैल्यू ऑफ परसेंट ओवरशूट, जो परसेंटेज ओएस हम जिसको कह रहे हैं, और ये हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे विद द हेल्प ऑफ अ फिगर। So as we discussed about the settling time, peak time and overshoot in the previous slide, now in figure 4.18 we can see the constant peak time, the settling time or percentage overshoot ki jo lines hain, they are shown in the S plane. As we discussed ki jo peak time hai, that will have the horizontal lines, so we will have the two different, you can say, let's say if we have multiple poles. इसी तरीके से फॉर सेटलिंग टाइम एज वेल एज विद द ओवरशूट। सो नाउ एज वी सी द फिगर 4.18 इन द प्रीवियस स्लाइड, हमने देखा कि किस तरीके से हम एक्चुअल स्टेप रिस्पॉन्स को अगर देखें ऑफ द कंपैरेटिव सिस्टम, वी हैड डिफरेंट लाइंस, वर्टिकल लाइंस, और इसी तरह हमारे पास ओवरशूट के लिए लाइंस थी और हॉरिजॉन्टल लाइंस भी मौजूद थी फॉर द पीक टाइम। सो यहाँ पे बेसिकली एज यू कैन सी इन फिगर 4.19 के जहाँ पे हमने एक स्टेप रिस्पॉन्स ऑफ अ सेकेंड ऑर्डर सिस्टम अंडर डैम्प सिस्टम शो किया हुआ है, और जैसे जैसे पोल्स मूव करेंगे विद द कॉन्स्टेंट पार्ट। सो फिगर 4.19 में बेसिकली हमारे पास स्टेप रिस्पॉन्सेज हैं एज द पोल मूव्ड इन अ वर्टिकल डायरेक्शन। सो यू कैन सी देर आर पोल्स 1, 2, 3 शिफ्टिंग इन अ वर्टिकल लाइन, कीपिंग वी हैव के जी रियल पार्ट इज द सेम। सो जैसे जैसे पोल जो है मूव करेगा इन अ वर्टिकल डायरेक्शन तो फ्रिक्वेंसी उसकी इंक्रीज होती है, लेकिन जो एनवेलप हमें नज़र आ रहा है बेसिकली वो एनवेलप जो है वो इट विल रिमेन द सेम फॉर द रीज़न के जी हमारे पास जो रियल पार्ट है वो चेंज नहीं हो रहा, बल्कि जो इमेजिनरी पार्ट है इन द वर्टिकल एक्सिस दैट इज़ बेसिकली चेंजिंग। सो एज यू कैन सी के फिगर में हमारे पास जो कॉन्स्ट जो एनवेलप है बेसिकली दैट इज सेम। सो वी हैव द कॉन्स्टेंट एक्सपोनेंशियल एनवेलप, इवन दो वी कैन सी के जो साइनोसॉइडल रिस्पॉन्स है वो अपनी फ्रिक्वेंसी चेंज होने की वजह से वो साइनोसॉइडल रिस्पॉन्स तो चेंज हो रहा है, बट वी हैव द सेम एनवेलप इट एवरी केस, सो फॉर एवरी पोल बेसिकली। सो सिंस क्योंकि हमारे तमाम कर्व्स जो हैं वो दे आर फिटिंग अंडर द सेम एक्सपोनेंशियल डिके कर्व, तो जो सेटलिंग टाइम है दैट विल बी वर्चुअली वी कैन से कि टी एस सेटलिंग टाइम विल बी द सेम फॉर ऑल द वेव फॉर्म्स बिकॉज ऑफ दैट कॉन्स्टेंट एनवेलप। और यहाँ पे इम्पॉर्टेंट थिंग टू नोट हियर इज दैट ओवरशूट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा अगर हमारा जो राइज टाइम है वो डिक्रीज होता है। सो नाउ वील डिस्कस वन मोर थिंग के जी जब हमने बात की थी कि वी हैव सम चेंज इन द रियल पार्ट, पहले हमने देखा था रियल पार्ट कॉन्स्टेंट था पिछली स्लाइड में, अब हम कंसिडर करते हैं कि इमेजिनरी पार्ट कॉन्स्टेंट है व्हेन द पोल्स मूव फ्रॉम राइट और लेफ्ट साइड। सो जो मूवमेंट है पोल्स की दैट इज शोन इन फिगर 4.19b कि जहाँ हम देख सकते हैं कि जो फ्रिक्वेंसी है वो कॉन्स्टेंट है, अनलाइक जो हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा था कि हमारे पास जो एनवेलप है दैट वॉज कॉन्स्टेंट दैट वॉज सेम। यहाँ पे फ्रिक्वेंसी कॉन्स्टेंट है ओवर द रेंज ऑफ वेरिएशन, क्योंकि हमारे पास रियल पार्ट जो है वो चेंज हो रहा है, उसमें वेरिएशन है, और जैसे जैसे जो पोल्स हैं वो लेफ्ट साइड पर मूव करेंगे तो हमारा जो रिस्पॉन्स है वो डैम्प आउट होगा बहुत तेज़ी के साथ और ऑसिलेशन हमें कम मिलेंगी, वाइल के हमारी जो फ्रिक्वेंसी है दैट विल बी द सेम।
अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट थिंग टू नोट हेयर इज़ दैट पीक टाइम जो है वो सेम होगा फॉर ऑल वेवफॉर्म्स, क्योंकि हमारे पास जो इमेजिनरी पार्ट है एज हम जैसे कि हमने बात की दैट विल रिमेन सेम. सो बिकॉज ऑफ दैट वी विल हैव द पीक टाइम सेम फॉर ऑल द वेवफॉर्म्स. सो कंसीडरिंग द केस ऑफ ओवरशूट कि जहाँ पे जब हमारे जो पोल्स हैं बेसिकली दे मूव अलोंग द कॉन्स्टेंट रेडियल लाइंस जो हमने इससे पहले डिस्कस किया था, तो उस मूवमेंट की वजह से बेसिकली जो रिस्पांस क्रिएट होगा दैट इज़ शोन इन फिगर 4.19c. अब इस पर्टिकुलर केस में हमारे पास जो परसेंटेज ओवरशूट है, इफ़ यू कैन सी फ्रॉम दी जो हमारे पास रिस्पांस है कि ओवरशूट जो है वो सेम मिल रहा है हमें, यानी सेम पॉइंट पे वो स्टेडी स्टेट रिस्पांस से जो ऊपर जा रहा है रिस्पांस, दैट इज़ द सेम फॉर ऑल डिफरेंट पोल वैल्यूज़. अब यहाँ पे बेसिकली जो रिस्पॉन्सेज हैं वो तकरीबन सेम है, एक्सेप्ट के जी उनकी स्पीड जो है उनमें सिर्फ डिफरेंस है, एज वी कैन रिलेटेड विद द रिस्पॉन्सेज शोन इन फिगर 4.19. अब यहाँ पे जितनी ज़्यादा हमारे जो पोल्स हैं वो दूर होंगे ओरिजिन से, उतना ज़्यादा जो रिस्पॉन्स है वो रैपिड होगा. सो यू कैन सी कि हमारे पास जो बेसिकली जो थर्ड पोल है that is more further away from the origin, तो उसका जो response है that is the most rapid response जो हमें मिला as compared to the second या first pole अगर हम consider करते हैं. Okay, so now we have an example जहाँ पे हमें basically TP percentage OS TS और TR मालूम करना है from the given pole locations. इस पर्टिकुलर केस में हमें फिगर 4.20 में यू कैन सी कि वी हैव दिस एस प्लेन जहां हमारे पास पोल्स हमें नज़र आ रहे हैं. सो बाय यूजिंग दिस गिवन जो हमारे पास प्लॉट है यहां पे इफ़ यू सी द डैम्पिंग रेशियो व्हिच इज़ द जीटा वैल्यू, सो जीटा वैल्यू कैन बी फाइंड आउट यूजिंग द कॉस थीटा एंड दैट इज़ बेसिकली कॉस आर्क ऑफ टैन. So we have the values, associated values हमें नज़र आ रही हैं, which is 7/3, which is equals to 0.394. So zeta is 0.394. इसी तरह जो natural frequency है omega n, वो हमने पहले भी बात की थी, that is the radial distance from the origin to the pole, जिसकी formulation में basically we will have omega n is equals to 7² + 3² whole under root. So we'll get the value of omega n as 7.616. इसी तरीके से जो पीक टाइम मालूम करने का फॉर्मूलेशन थी वो हमारे पास थी टी पी इज इक्वल टू पाई ओवर ओमेगा डी. सो ओमेगा डी इज हेयर इज 7, सो पाई ओवर 7 विल बी 0.449 सेकेंड्स. परसेंटेज ओवरशूट का हमने फार्मूला देखा था इक्वेशन 4.47 में, दैट इज परसेंटेज ओवरशूट इक्वल्स टू ई पावर माइनस जीटा पाई over 1 minus zeta square whole under root into 100. So from here we will get the overshoot as 26%. Finally, jo TS ki value hai, that TS value can be we can find using 4/σt. So 4/σd ki value jo hai hamare paas 3 hai, so we'll get the value of TS as 1.33. Okay, so now we have another example where we have to find out the value of zeta, omega n, TS, TP, TR and percentage OS for a transfer function g of s equals to 361/s² + 16s + 361. यहाँ पे omega n की value जो है वो obviously we will have to take the under root b, so omega n will be 19, whereas we want to find out the value of zeta, तो यहाँ पे 2 zeta omega n equals to a, तो a की value यहाँ पे 16 है, so we'll get zeta as 0.421. so with that basically we can see के अगर मैं TS यानी settling time की बात करूँ, so that is 4/zeta into omega n, so we'll get TS as 0.5 seconds. and for TP we have TP equals to pi over omega n into 1 minus zeta square whole under root. So from here we put the value of omega n and zeta, we get the value of TP as 0.182 seconds. Isi tarah jab TR ki value malum karni hai, so that is omega n into TR,
So that is basically equals to 1.4998. So this particular point pe we can see ke we have the value of TR as 0.079 seconds. Finally, jo percentage overshoot ki value, percentage overshoot malum karna, that is minus zeta pi over e power 1 minus zeta square into 100. So we'll get the value of 23.3%. So with that, we end up with today's lecture. We'll discuss a few more topics in this time response in the next lecture. Till then, thank you very much and Allah Hafiz.